दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ कि डॉग में कैनल कफ के क्या साइन होते हैं। ये एक लाशा एप्सो डॉग है और इसमें कैनल कफ के क्या सिम्टम हैं। आइए इसका साउंड हम सुनते हैं। ये क्या क्या करा ले जाऊं डॉक्टर के? क्या हुआ बेटा? कांप उल्टी रहा आ है? कांप क्यों रहा है? उल्टी आ रही है, उल्टी कर रही है। कुछ गरम दूं क्या इसको ओढ़ने के लिए? इतनी वीडियो भेज दे, एक बार उनको दिखा दे।